जय श्री राम स्टूडेंट्स, मैं हूं पारुल और एक बार फिर आप सबका स्वागत है लेट्स कैलकुलेट पर। तो आज हमारा चैप्टर 4 शुरू होने वाला है और हम इसमें पढ़ेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशंस यानी द्विघात समीकरण। क्वाड्रेटिक इक्वेशंस का मतलब है ऐसे इक्वेशंस जिनकी पावर 2 होती है। अगर हम कहें कि इसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है ax² + bx + c = 0। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए इक्वेशन होती क्या है भाई। ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन इज़ अ वेरिएबल x इज़ इन वेरिएबल x, ये x वेरिएबल के साथ होती है इन फॉर्म ऑफ ax² + bx + c। ठीक है, एक ऐसी इक्वेशन जिसमें वेरिएबल x y z हम कुछ भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ x की बात कर रहे हैं। x वेरिएबल के साथ मान लिया है कि हम x वेरिएबल की इक्वेशन एक है जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसको हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो x वेरिएबल होता है और उसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है ax² + bx + c। ठीक है, देखिए जहाँ a और b एंड c जो है वो रियल नंबर्स होते हैं, जहाँ की a जो है वो कभी ज़ीरो नहीं होगा, क्योंकि a जो है वो क्या है, x² का कोफिशिएंट है। अगर x² का कोफिशिएंट ही ज़ीरो हो जाएगा तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, है ना, वो इक्वेशन ही ज़ीरो हो जाएगी। जब x² का वाला टर्म ही ज़ीरो हो गया तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनने का कोई मतलब ही नहीं है। ठीक है, तो a विल नेवर बी ज़ीरो। स्टैंडर्ड फॉर्म है ax² + bx + c। चलिए अब इसके रूट्स हम देख लेते हैं। यानी एक ऐसी द्विघात समीकरण, हिंदी वाले बच्चों के लिए मैं भूल गई थी, एक ऐसी द्विघात समीकरण जिसमें चर पद x की घात हमेशा 2 रहेगी और x² का जो वो है गुणांक है, गुणज है, वो कभी भी ज़ीरो नहीं होगा। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं रूट्स की। तो जैसे हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है जिसकी घात होगी हमेशा 2, तो उसके लिए जो हमारे रूट्स हैं वो हमेशा समीकरण की घात पे डिपेंड करते हैं। और रूट्स विल बी डिपेंड ऑन द पावर ऑफ इक्वेशन। वही हम बात करें क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तो हमेशा क्या होगा, हमारे जो रूट्स हैं यानी जो मूल हैं या कह लीजिए उसके ज़ीरोज़ हैं वो हमेशा उसकी हाईएस्ट पावर के बराबर होंगे। तो यहाँ हमारे हाईएस्ट पावर क्या होगी इक्वेशन की 2, तो रूट भी हमारे पास होंगे 2। ठीक है, तो यहाँ रूट होंगे हमारे अल्फ़ा और बीटा। ठीक है, अब रूट के रिलेशंस देख लीजिए। अल्फ़ा + बीटा बराबर होगा -b/a, या इसको हम कहेंगे -x का गुणांक और अपॉन x² का गुणांक। चलिए अल्फ़ा × बीटा यानी c/a, जो कि होगा हमारा, जो इसमें होता है रियल नंबर यानी कांस्टेंट वैल्यू होती है, कांस्टेंट वैल्यू, और अपॉन में होता है x² का गुणांक। ठीक है, चलिए कांस्टेंट वैल्यू हमारी हमेशा c होती है। ठीक है, चलिए जिसे हम चरपद कहते हैं, चरपद जिसको हम कहा जाता है। चलिए देखिए भाई, डिस्क्रिमिनेंट यानी ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिन्हें हमें याद करना है इसके रूट्स से रिलेटेड। भाई आगे इक्वेशंस ऐसी भी आएंगी स्टूडेंट्स जिनका हमें सिर्फ ये चयन करना है कि इनके जो रूट्स हैं वो किस तरह के होंगे। नेचर ऑफ रूट्स कह लीजिए, नेचर ऑफ रूट्स जो हम निकालते हैं बिना इक्वेशन को सॉल्व किए, हम इसी मेथड से निकालते हैं। इसे बोलते हैं विवितकर। d बराबर, हिंदी में इसको विवितकर बोलते हैं, विवितकर यानी d बराबर b² - 4ac। ठीक है, d मैं इसमें लिखना भूल गई हूँ, तो ये होता है हमारा d, इसको हिंदी में बोलते हैं विवितकर, विवितकर। ठीक है, ये देखिए ये होता है, तो d बराबर b² - 4ac। ठीक है, चलिए पहला पॉइंट देखते हैं। 2 डिस्टिंक्ट रियल रूट्स, भाई 2 वास्तविक मूल कब होंगे, जब b² - 4ac की वैल्यू हमारी 0 से बड़ी होगी, यानी d जो है वो हमारा 0 से बड़ा होगा, तब हमारे जो दोनों मूल हैं भाई d की वैल्यू हमारी बड़ी होगी 0 से, तब हमारे मूल जो हैं दोनों वास्तविक होंगे। दूसरा पॉइंट देखिए, 2 इक्वल एंड रियल रूट्स, भाई दोनों रूट्स क्या होंगे, इक्वल और रियल होंगे। कब होंगे, जब d की वैल्यू हमारी 0 के बराबर होगी, यानी b² - 4ac बराबर 0 और d भी बराबर क्या होगा 0 के। ठीक है, चलिए अब तीसरा पॉइंट देखिए, नो रियल रूट्स, यानी कोई भी मूल वास्तविक नहीं होगा इफ़ यदि b² - 4ac इज़ लेस देन 0। अगर d की वैल्यू हमारी क्या होगी 0 से छोटी,
तो हमारा रूट जो है वो वास्तविक नहीं होगा, यानी काल्पनिक होगा। ठीक है, नेगेटिव हो सकता है, काल्पनिक हो सकता है, रूट में आ सकता है ना। तो ये सारे वैल्यूज़ जो हैं भाई, रियल नंबर जो हमारा इंटीज़र है वो किसको डिनोट करता है? एक पॉजिटिव इंटीज़र को, है ना। और यही क्या कहलाता है? रियल यानी वास्तविक रूट। रियल मूल यानी वास्तविक रूट ये कहलाता है। ठीक है, चलिए 3 पॉइंट्स हमने समझे हैं, आई होप आप अच्छे से समझ गए होंगे। देखिए छात्रों, भाई पहला रूट नियम है हमारा, डी की वैल्यू 0 से बड़ी होनी चाहिए। तो हमारे दोनों मूल कैसे होंगे? वास्तविक। दोनों डी की वैल्यू 0 होगी तो क्या होगा? हमारे दोनों रूट जो हैं इक्वल होंगे और वास्तविक होंगे। तीसरा, अगर डी की वैल्यू छोटी होगी 0 से तो कोई भी मूल वास्तविक नहीं होगा, नेगेटिव हो सकता है, अंडर रूट के अंदर हो सकता है और अपॉन में भी हो सकता है, यानी 0 से छोटा होगा। चलिए तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जल्दी ही हाजिर होंगे चैप्टर 4 के एक्सरसाइज 4.1 की वीडियो लेकर। तब तक के लिए खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री राम।